अच्छा, ज़िंदगी और क्राफ्ट बिल्कुल एक जैसे ही है ना। पहले से कुछ भी नहीं पता होता कि ये कैसा बनेगा, पर फिर भी हम सब लगे रहते हैं इसको बेहतर बनाने में। कभी कभी बहुत मुश्किल लगता है और कभी लगता है कि जितनी मेहनत की वैसा रिजल्ट नहीं मिला, और कभी बुरा बन जाए तो लाखों लोग मिलेंगे जो कमी निकालेंगे और हंसेंगे। पर कुछ अच्छे लोग भी मिलते हैं जिन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने कैसा बनाया है। वो हमेशा ही आपको अप्रिशिएट करेंगे और मोटिवेट करेंगे कि चलो आपने कोशिश तो की। पर अगर रिजल्ट अच्छा ना मिले तो उदास होकर उसे छोड़ नहीं देना चाहिए। अगर हम कोशिश करते रहें तो सफलता एक दिन जरूर मिलती है, और जो रिजल्ट होता है वो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होता है। और तब पता चलता है